الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَّرْنَا فِي مُتْرَفِيهَا فَفَسَخُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اس آیت سے جڑی ہوئی سابقہ آیت اس معنی مطلب پر ختم ہوئی تھی کہ وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. اس امت کو یہ بات بتلا دی گئی کہ جب جب جس جس قوم کو اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے قہر سے اور اپنی صفت قہاریت سے عذاب بھیجا ہے نازل کیا ہے اور اس کے ذریعے سے انہیں ہلاک و برباد کیا ہے, یہ تمام چیزیں اس وقت تک نہیں کی گئیں جب تک کہ ان کو یہ نافرمانی غلط فکر اور زندگی میں بگاڑ دنیا میں بگاڑ غلط طرز کی زندگی جس سے منع کیا گیا ہے اس کی وضاحت کرنے والے کو اور اس کے برے انجام سے ڈرانے والے کو جب تک اللہ نے یہ انتظامات نہیں فرمائے تھے اس وقت تک یہ ایسا کر رہے ہیں, یہ کہہ کر اس بنیاد کے اوپر ہلاک و برباد نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ جو بندے کے اوپر مہربان ہے بندوں پر اس کے انتظامات فرمائے, اچھے اور برے کی تمیز کروانے کے انتظامات فرمائے جس کے لیے انبیاء کا انتخاب کیا گیا اور برائی کی نحوست دنیا کی زندگی میں پھر آخرت میں کیا ہوگا اس کی وضاحت کر دی گئی, پھر اس کے باوجود بھی اس سے انسان پہلو تہی برت کر نافرمانی کر کر اس کو خاطر میں نہ لا کر, یہ خاطر میں نہ لانے کو تکبر استکبار کے الفاظ سے قرآن میں بار بار ذکر ہے, یعنی اپنے آپ کو ان احکام پر عمل کرنے سے اپنے آپ کو اونچا سمجھنا بڑا سمجھنا, اس بات کو سننا سمجھنا خوف خداوندی پیدا کرنا اس کی ضرورت نہیں سمجھ. اسی مفہوم کا سلسلہ آج کی اس آیت میں جب اس کے بعد یہ انتظامات فرمانے کے بعد یہ سابقہ قوموں کا تذکرہ ہے لیکن ہمارے پاس سے ہمارے لیے ہے, ایسا کیوں ہے؟ یہ قانون الہی ہے اس امت کو بتانے کے لیے وحی کا سلسلہ ختم کر رہے ہیں, رسولوں کے بھیجنے کا سلسلہ ہم نے ختم کر دیا, اسی لیے یہ خاتم النبیین ہے خاتم النبیین, یہ دونوں صحیح ہیں, یہ دونوں قرات جاؤ جس آیت میں ہے ولیکن رسول اللہ خاتم النبیین خاتم النبیین مفہوم ایک ہی ہے. سلسلے کو بند کر کر اب اس کے بعد یہ سلسلہ جاری نہیں رہے گا, اس پر اسٹاپ لگا دیا گیا مہر لگا دی گئی خاتم جب پڑھتے ہیں قرآت عاصم وہی ہم تلاوت کرتے ہیں جو آپ کو قرآن ملتا ہے. دوسری خر خاتم النبیین سارے نبیوں کے آنے والے سلسلے کا اختتام میں اینڈ ہو گیا اب آگے نہیں بڑھے گا. اس اللہ تعالیٰ کے کلام پاک اور اس کی وضاحت کی تعلیم تربیت پر اللہ تعالیٰ نے مستقل ایک جماعت کو تیار کر دیا جو ہزاروں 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 میں بلکہ حجت الوداع میں جو شریک تھے 140,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی جماعت تھی, صرف اتنے ہی تھے نہیں, مکے کی اور آبادی تھی جو مسلمان تھے, مدینہ کی آبادی مسلمان تھی, مکے مدینہ کے درمیان میں سارا جزیرہ عرب
जज़ीरा अरब से हटकर मुल्के यमन दूर दराज तक तो लाखों में तादाद थी। जो निफाक से पाक थे उनका तस्किरा है, खालिस ईमान पर थे। ये सारा नमूना होने के बाद अल्लाह ने फरमा दिया अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, तरबियत का काम कर दिया गया, ये जिम्मेदारी हवाले कर दिया अल्लाह ताला ने। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। सिलसिला ब सिलसिला ये सिलसिला चलते रहना, ये वजाहत करते चलना, ये वजाहत को पढ़ते रहना, समझते रहना, गौर करते रहना, हमेशा वक्तन फ़ौक्तन अपनी अमली ज़िंदगी का जायज़ा लेना। इसलिए शरीयत का फैसला है, इस्लाम का तरीक़ा है। मुसलमान भी दो हिस्सों में बटे हुए हैं, एक जनरल ही, उसके अलावा तकसीम तो बहुत है, वो तकसीम तो 73 फिरकों का तस्करा है, वो तफसीम नहीं, मजमू एतबार से एक बड़ी तकसीम। बस विरासत में इस्लाम मिल गया है, हम मुसलमान हैं, मुसलमान हैं, मुसलमान हैं। जब दिल में आता मन में आता पढ़ लेते हैं, मसला भी हम बना लेते हैं, हम तय कर लेते हैं। हमारे जहन पे मुदाखलत नहीं करना। मस्जिद से चिपके हुए भी रहते हैं, कारोबार करते हैं, लेकिन मेरी दुकान का कारोबार का जरा भी रुकना सिलसिला ये फर्ज़ नमाज मैं छोड़ देता हूँ, तू चले जा, तू पढ़ लेकर आ जा, वक़्त है ना, मैं बाद में पढ़ लेता हूँ। नमाज तो शरीयत खराब पाई है, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, कितने सिर्फ लगाओ जमात के साथ, बगैर जमात के नहीं। गफलत में छूट जाए जमात, इरादे के साथ नहीं, ये तो इरादे के साथ छोड़ना हुआ, ये गलत फैसला कहां से कर लिया गया, और ये फैसला हमें नहीं सुनाना, हमारी जिंदगी में खलल नहीं डालना। इस्लाम का तरीका वही है, 20 आयतें, वमा अंत अलैहिम बिमुसैतिर एक ही मफहूम, वमा अंत अलैहिम बिजब्बार एक ही मफहूम, वमा अलैका इल्ला अलबला एक ही मफहूम और माना। जिक्र करते जाओ, जो हकीकतें बताते चलो, गर्दन पकड़ के, दबोच के, हाथ पकड़ के, डरा के, डपट के लाना नहीं, उसका नाम दीन नहीं है। ला इकरा फिद्दीन, बल्कि ये भी दुरुस्त नहीं है। कहाँ जा रहे हैं आप, जल्दी जरा बैठ जाइए, जरा बैठ जाइए आप, मुरब्बत के जरिए से उसमें दबाव डाल के बिठाना भी नहीं, बैठ जाएगा वो, बैठ जाएगा, सुनने के लिए नहीं बैठा, दो कान का ही कुएगा, सुनेगा तो छोड़ेगा, कान के ऊपर से जाएंगी। गिरफ्त इख्तियार करने के इरादे से बैठा, आपके बोलने की जरूरत, जब इस नियत से बैठा बस गुरूनी असकुम, तू इस इरादे से आगे बढ़ा, अल्लाह का इशार, अब मैं तेरी तरफ हिदायत के इरादे से, तौफीक के इरादे से, खैर बरकत के इरादे से, तेरे सीने को नूर से मुनव्वर करने के इरादे से अब मैं मदद करता हूँ। दीन के सारे मामलात को अल्लाह ताला ने इरादे के साथ जोड़ा, उसी इरादे की बुनियाद पर सवाब भी है, अज़ाब भी है, जन्नत भी है, दोज़ख भी है। सारी मखलूक़ात में इंसान नामी मखलूक को अल्लाह ताला ने इस तरीके से अजीब बनाया। वगैरह वगैरह नहीं छूटती, किसने कहा नहीं छूटती नमाज, उम्मत को सिखाने समझाने के लिए एक मर्तबा सारे सहाबा की जमात के साथ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी नमाज फज्र को कज़ा करवाया, गज़वे से लौटे
मदीना पहुंचने के इरादे से दिन का सफर भी जारी रखा, रात का सफर भी जारी रखा। चलते चलो चलते चलो चलते चलो रात के आखिर हिस्से में थकान हुई। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थकान का सवालिश नहीं, लेकिन वो सब उम्मत को तरबियत देना है। थोड़ी देर आंख बंद कर लो, राहत हासिल कर लो। वक़्त को देखकर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतना कम वक़्त है, हर एक की आंख खुलना बेदार होना दुश्वार है, लेकिन नमाज फजर कज़ा होने न पाए तो सबके सब बैठेंगे। ये बात तय थी, जरा टेका लगाने की देर आंख बंद होने वाली थी। मैदान जंग की मुसलसल जद्दोजहद, फिर वापसी सफर की फुलां फुलां। तो फरमाया कि तुम में से कौन है जो जो सोएगा नहीं, सबको बेदार करेगा। फुलाने का मैं जिम्मा लेता हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तुम्हें ताकत नहीं। फुलाने का मैं तुम्हें ताकत। फिर हजरत बिलाल को फरमाया कि ठीक है तुम। सारे ऊँट बैठे, उनके कुर्सियाँ ऊँटी थी, उसी को टेका लेके बैठने की देरी। उसके बाद क्या हुआ पता नहीं, सबकी आँख लगी। अल्लाह ताला ने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी आँख लगाई। तफसील, हर हदीस की किताब में तफसील, सिर्फ सबक सिखाना बतलाना था आने वाली उम्मत। यहाँ भी जो चीज़ें जो जिक्र हो रहे हैं साबिक़ा उम्मत के, इस उम्मत के वास्ते ही। खिस्सा बराए खिस्सा, ना सुनना है ना पढ़ना है। अगर ये मकसूद होता एक रिवायत के मुताबिक 1,24,000, तो बाद मुफस्सिरीन ने लिख दिया अजी 1,24,000 नहीं 2,24,000, कि किसी ने लग दिया अजी 2,48,000। कुरान ने आदत का जिक्र नहीं किया। आप इतने ही तादाद नहीं, यकीन के साथ दावे के साथ कहना भी नहीं, उसे बीच में खराबियाँ होते हैं। कसरत है अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की, हर एक एक कौम के लिए था। इतने वाक़ियात भी उनकी तर्ज दावत और तबलीग के तरीक़े भी हैं, जद्दोजहद करने के मसाइल झेलने के तरीक़े भी हैं, उस कौम के ऊपर वबार आने की वजाहतें भी हैं। सिर्फ चने का जिक्र करो अलगरस। हज़रत बिलाल फरमाते हैं मैं बिल्कुल बैठा भी नहीं, वक़्त कम है और कम का तायुन मैं भी कर नहीं सकता। हो सकता है 1-2 घंटे का आसपास का टाइम होऊंगा, कतईयत के साथ नहीं कह सकता। जागते रहे जागते रहे, अब देख ले बिल्कुल पराय नाम टाइम है, अब कुछ देर होती अजान देना है। तो हजरत बिलाल ने इरादा किया, ठीक है खड़ा हुआ हूँ, एक तो थकान सबके साथ है, सिर्फ बैठ के 2-4 मिनट के बाद उठ के अजान दे दूंगा, सबको बेदार करूंगा, बस इतनी देर है। तो हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि सिर्फ मुझे बैठना इतना याद है, उठने का टेका लेकर बैठते ही उसके बाद कुछ याद नहीं रहा, आँख लग गई। वक्त फजर ख़त्म हो गया, सूरज तुलू हुआ, वक्त चाश ख़त्म हो गया, वक्त जुहा शुरू हो गया, इशराक ख़त्म हो गया, वक्त चाश शुरू हो गया। सूरज चढ़ने का नाम चाश था। यूँ समझो नमाज इशराक के बाद 1-2 घंटे के बाद से टाइम शुरू होता, कम वेश दिन के 12 बजे तक रहेगा, जो जवाल का वक्त शुरू होने से पहले। सूरज ऊपर चढ़ा, साहबा फरमाते हैं कि सूरज की तेज किरणों ने अब हमें बेदार किया, हमें बेदार किया।
जब एक दूसरे को उठा लिए सारे सावा उठे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ कभी बंद थी। सावा फरमाते हैं हम आपस में जोर जोर से बात करेंगे, हिलाकर उठाने की जरूरत तो हम नहीं कर सकते, ये हमारी गुफ्तगु सुनकर आप बेदार हो जाना। ऐसा ही हुआ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया बेदार होते इस मकाम से पहले आगे बढ़ो, इस मकाम पर हमारी नमाज खजा हुई, ये सादा सीधा मकूम, इस मकाम ने हमारी नमाज को खजा कर दिया। वो लिटरेचर पढ़ने के बाद अंदाज ताबीर बयान वो अलग रहता, उसको जिक्र करना नहीं है मुझे, उसकी वजाहत करना नहीं है। कुछ दूर जाने के बाद फिर क्योंकि तमाम की एक ही नमाज खजा हुई थी जमात के साथ, खजा नमाज एक किए इरादे के साथ नहीं छोड़ी, हुक्म दिया अगर नींद की वजह से या भूल की वजह से क़यामत तक के लिए तालीम दे दी मुसलमानों को, गफलत से भूल से गहरी नींद से की वजह से नमाज छूटी है तो फौरन जो ही याद आए उसका टाइम वो है। अब छुट्टी छुट्टी करेंगे करनी, ये ताखिर अच्छी नहीं, मसले के लिहाज से आपको तो अदा करना है, ताखिर आप अपनी तरफ से कर रहे हैं, किस गारंटी पे कर रहे हैं कि इस दौरान पे आपके पास मलकुल मौत नहीं आएगा, ये क्या गारंटी है? अदा कर लें, छोड़ने के इरादे से नहीं छोड़ना है, छोड़ने के इरादे से नहीं छोड़ना है। अब दूसरा मसला उसकी वजाहत नहीं करता भी सफर, लेकिन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब भी आंख लगी आसपास की अतराफ की किसी चीज से आप गाफिल हरगिज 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 नहीं रहे। शान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, मुस्तकिल अहादीस वजाहत है, मेरी आंख सोती है दिल सोता नहीं, बेदार रहता है, हर चीज से वाकिफ रहता है। अब वो वाकया तफसील मिलाना जोड़ना, अब यहाँ इस मफूम को आगे बढ़ाना बताना इतना है कि ऐसा अल्लाह ताला ने करवाया ताकि उम्मत को सबक सिखाने के लिए तालीम देने के लिए। अलगरस ये सारे इंतजाम करने के बाद अल्लाह ताला उनके ऊपर अजाब को नाजिल फरमाए, कौमों के कौमों को हलाक व बर्बाद क्या जिक्र आएगा। आप नाफरमानी करें, आप मनहूस हैं नाफरमान हैं, आपके साथ आपका घर क्या करा, आपके घर को भी गिराए, पूरी आबादी करें। ओ कल्लज़ी मर्रा अला क़रियतिन वहिया ख़ावियतुन अला उरूशिहा, कि नीचे की जानिब से जो छत नजर आती है उसको उरूश कहते हैं अर्श, ऊपर चढ़ने के बाद उसको जाते हैं तो उसको आरम कहते हैं सख़फ सीन ख़ाफ़ा। सारी की सारी बस्ती को हलाक व बर्बाद करे, बोलते वो मुसलमान थे, अल्लाह की किताब तौरात के पर दावेदारी करने वाले थे, मुसलमान समझ के चलने वाले थे, एक दूसरे के ऊपर मैं पक्का मैं कच्चा तू कच्चा मैं पक्का मुसलमान इस दावे के पर चलने वाले थे। अल्लाह का घर बैतुल मक़द्दस की पासदारी करने वाले थे, दीन इस्लाम की जो सही तरीके की जिंदगी उसका लिहाज ना रखने वाले, जहाँ आपको अपनी सहूलियत में हमें कर लिया और अकीदा भी कर लिया और मस्त रहे, इसको कुरान ने कहा कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फरीहून, तफरखा बंदी होकर हर जमात को ये इल्ज़ाम बस मई जन्नत ही जन्नत मेरी पाक की जागीर, सब गैर सब के सब दोज़खी मैं जन्नती मैं जन्नती, ये
इसलिए शरीयत के अंदर ये है जो लोग सौम सलात के पाबंद हैं उनको एहसास भी है, रमज़ान का अहतमाम करते हैं, वो करते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, वो भी करते करते मैं तो नेकी छूँ। ये जाम वालों के लिए इस्लाम का तरीक़ा है, इनके सामने जब जब बात करना है वजाहत करना है, दोज़ख का तज़किरा ज़्यादा करना, अल्लाह के अज़ाब का तज़किरा ज़्यादा करना, ज़री भूल चूक के साथ अमल ज़ायब जैसे किए गए उनका तज़किरा ज़्यादा करना, अल्लाह के खौफ वाले मज़मून को ज़्यादा ज़िक्र करना, जब इनके सामने ज़िक्र तख़लीक करने का हो, वास करने का हो, कोई बयान करने का हो। क्यों? ये गफलत करके खौफ को हटा कर पुर उम्मीद रहकर मैं ही हूँ, नेक हूँ, नेक हूँ, अपनी नेकी बर्बादी में निकल पड़ते हैं। कुरान कहा फला तुज़क्कू अन्फुसकुम, अपने तरफ से मैं बड़ा पाक बाज हूँ, कहते हुए कारोबार क्या मैं चोर और डाकू दिख रहा हूँ, मेरी हालत को देखे, मैं सौम सलात का पाबंद हूँ, मेरी बात को नहीं मानते, मेरी बात को भरोसा नहीं करते, वगैरह। और जो आम तौर पर फासिक और फाजिर हैं, काफिर नहीं, नमाजों को छोड़ते रहते उसको फासिक, कभी झूठ बोलता है फासिक है, गीबत करता है फासिक है, धोखा फरेब देता है, आम सतही जबान में गोल फिराता है, चालाकी जाहिर करता है, वो फासिक है, मगर ईमान के साथ जुड़ा हुआ है, वादा उला शरीक के साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन उसके तकाजों की तामीर तकमील में ऊंच नीच है, ये फासिक है। तो इन फुसाख के मजमे में जब तस्करे की जरूरत पड़े, जब वास की जरूरत पड़े, तखरीर की जरूरत पड़े, वजाहत की जरूरत पड़े, इनके सामने सबसे ज्यादा जन्नत का, जन्नतियों का, जन्नत के नेमतों का, इनकी किस किस किस्म की इबादतों को अल्लाह ने कबूल फरमाया, किस किस अमल के जरिए से, छोटे अमल के जरिए से इनकी माफ़ी फरमा दी, मग़फ़िरत फरमा दी, इसका जिक्र करना। अहादीस वज़ाहत के साथ ही अल ईमान बैन रजा वल खौफ, दावा नहीं, मुस्लिम माशरे के अंदर जो फिरका बंदी में एक फिरका है वो कहते हैं जबरिया, आपने नमाज पढ़ो कहा पढ़ लिया, कुरान पढ़ते रहो पढ़ते भी, सुन्नत पढ़ो पढ़ते हैं, नफिल पढ़ो पढ़ते हैं, जमात के साथ पढ़ो पढ़ते हैं, अब अल्लाह ताला पर लाजिम और वाजिब हो गया हमको लाजमन जन्नत में ही डालना है, दोज़ख में जाने का नाम ही नहीं, आज ये तमीज़ इस किस्म के अमल करने वाले ये फिरके से कहलाते हैं, ऐसा अमल फिक्र रखने वाले ये गुमराह फिरके हैं, वो बहत्तर फिरकों की इसमें सुन्नत रसूलुल्लाह जमात सहाबती रज़ियल्लाहु अन्हुम के तरीके से हटा हुआ है। ये वजाहत हो जाए तो आपके शर्म भी ख़त्म, वाकई की इसलाह करो उसको। और इनके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग नमाज पढ़ के जो चले जाते हो ना, उनकी नमाजों को देखो, तुमको शर्म आएगी। इस्लाम के अहकाम के ऊपर जो पाबंदी के साथ करते रहेंगे उसको देख के शर्म आएगी तुम्हारे, अरे तुम ईमान के अंदर इतने गदरे हो, कच्चे हो, लेकिन हकीकत सुनो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकिन ये कुरान ये हकायक सिर्फ ऊपर हलक के ऊपर रहेंगे, उनके हलक के अंदर नहीं उतरा होगा। सारे अमल से पहले इसलिए कुरान के अंदर एक से ज्यादा मतलब वजाहत कर दी गई, पूरे दीन के जो तरीक़े हैं उसकी वजाहत के लिए
6,666 आयतों में से सिर्फ और सिर्फ 500 आयतों में पूरे दिन के तरीके आ गए। 6,000 आयतों में है क्या? उसी अकीदे की सलाह है, ये भी इनडायरेक्ट उसी अकीदे की सलाह करना है। यहाँ पर अब आगे तर्जुमा करके ख़त्म करते हैं। तो हम ये करने की बात करते हैं, जब ये पूरी चीज़ों की तकमील हो जाती है, यानी मोहलत देते हैं अल्लाह ताला, उसके बाद अल्लाह ताला फैसला कर लेते हैं अब इसको दुनिया में इसके वजूद को बाकी न रखना, अपना गज़ब का इजहार कर देना। तो इजा रदना, जब हमारा फैसला हो जाता है, हमारा मंशा हो जाता है कि हम फला बस्ती को फला बस्ती वालों बस्ती का जिक्र आते हैं, असल बस्ती वाले बस्ती वाले बस्ती वालों के लिए घर बने, बस्ती वालों के बस्ती बनी, कोई बस्ती भी मनहूस होगी ना, उसत वाली हो गई। तो दो तरीके से अल्लाह ताला बास बस्तियों को निस्त और नाबूद कर दिया, नामो निशान बाकी नहीं रखे, बास के आसार को बाकी रखे, जहाँ जहाँ बाकी रखे उसके बारे में फरमाए सीरो फिलर्दी फंजरू पिया कै बकाना मतलब कजिबिन वक्तन फोक्तन ममालिक और बिलाद की दुनिया की सैर व सयाहत करके नमूने देखो आसार, पिकनिक के तौर पर नहीं, इंजॉय करने के तौर पर नहीं, उसके अंदर इबरत हासिल करने के लिए खुदा की कुदरत को मालूम करने के लिए अहकाम के दर्जे का मुतायन करने के लिए। तो जब हम ये फैसला कर लेते हैं कि हम हलाक कर दें बस्ती को, कसरत है अमरना मुतरफिया, मैंने दूसरी खराज पढ़ी अमरना मुतरफिया, आपको तो वही पढ़ना है, हम जो है कराते हैं सिर्फ अमरना, जो सात लहजे हैं वहाँ भी एक मकसूद है, एक कराते हैं अमरना फिया, अमरना बोले तो हमारी तरफ से हम मुसल्लत कर देते हैं, इस वक्त इस्लाम का दावा करने वालों इसका नक्शा आजकल बिल्कुल ऐसा हुआ है, आज के इस दुनिया के लोगों के लिए इस वक्त नाजिल हुई आयत ऐसा, दुनिया की हर कौम हर फर्द हर हुकूमत अपनी नज़रों से आपको गिराती है, आपके शरीयत के तरीक़ों को एक एक को हजम करना चाह रही है, हजो करना चाह रही है, इस्लाम की शनाख्त जाहिर करने के ऊपर निकाब ओढ़कर औरत पहुँचती है तो उसके निकाब को खींचते हैं, फलाह को ये करते हैं, अभी मुसलसल दो दिन से सारी न्यूज एक ही के ऊपर घूम रही है आपके हजों का। कश्मीर का सफर कीजिए आप इस एतबार से, दीनदारी का जायजा लेने के एतबार से, बहुत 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 ज्यादा दीनदारी है, बहुत ज्यादा दीनदारी है। आज भी दो चार रोज है कराने के बाद अपने ईमान का जायजा लेंगे तो शर्म आने लगेगी, जैसे हमारा दावा है। ये जान के जहाँ कैफियत थे उनकी सर को भी करना है, अफगानियों की भी कैफियत सुनेंगे तो हमारे तरफ शर्म आएगी। आज से 10-15 साल पुरानी बात है, अफगान से फैमिली आई, दीनदार खानदान में क़याम किया, फिर वो चले गए। जब यहाँ की औरतों को नमाज पढ़ते देखा, लहंगा पहन के साड़ी पहन के करके पूरा लपे करके नमाज के लिए खड़े, दीनदार खानदान से बात कर रहे, उसको भी वो अफगानी औरत बर्दाश्त कर नहीं सकी, क्या कहते हुए ज़ाहरी तौर पर तो पूरा सतर्क कर दिया, ये लहंगे वाला लिबास, लहंगे के इससे ज़मीन की नज़र पड़ रही है,
तौबा तौबा, इससे तुम्हारी नमाज कैसे होती है? यहाँ मसले को छोड़िए, आप उनकी एहतियात का जिक्र करना मकसद। हम मसला बोलेंगे सतर ढका हुआ है, किसी इंसान की नजर नहीं पड़ रही है, आपकी नमाज पूरी तरह हुई शरीयत के तरीके से, हुई शरीयत के अहकाम पर तरीके से। अब उसी पर इतलाक कीजिए बगैर अंडर वगैरह के, आपने लुंगी पहन ली उनके नजरिए से, शरीयत के मसले के लिए हंसने पड़ो। लोगों की नजर से तो सतर को छुपाया, जमीन से नहीं छुपाया रहा आपने, उनकी फिक्र। इसलिए सारी दुनिया मिलकर उनको नाम ही दे दिया बुनियाद परस्त। सही पुख्तगी के साथ दीन से जुड़ जाते हैं तो उसका नाम ही नहीं रहना। अभी कश्मीर के एक लड़के से बता, 3 दिन से वही हर चीज चल रहा है, उसके सामने बात रखे तो उसने कह दिया मैं माफी चाहती हूँ अपने फॉर्म से। किसी फिल्म के अंदर कुछ अदाकारी कर आई, वो उनके माशरे के लिहाज से, फिक्र के लिहाज से, दीनी नजरे के लिहाज से, उसने माशरे को बेहयाई के एतबार से, उसके मिलने जुलने वाले कश्मीर के कौम ने उसको बातचीत करने लगे, बुरा भला कहने लगे, पर उसने मैं अपने कौम से माफी चाहता हूँ इतना जुमला कहा। ये जुमला क्यों कहलवाया गया, क्यों कहा गया, इनकी सोच कितनी गिरी हुई है, कितनी अदनी है। सरकारी सतह पर भाई सोरी क़ियादत से जुड़े हुए सारे अफरा पूरे हिंदुस्तान के कर रहे हैं, पर फिक्र क्या रखते हैं ये सोचो। तुम मुसलमान कहलाओ मुसलमान ना रहो, मुसलमान कहलाओ मुसलमान ना रहो, तुम्हारी तहजीब को तुम्हारे तरीके को हर एक को मिलिया मेट करेंगे, कोई नई बात नहीं, हर जमाने में हुआ है, कई तरीकों से चला है, ये कोई नई चीज पैदा हुई नहीं है। और हदीस शरीफ की वजाहत में ऐसा करते हैं अल्लाह ताला ताकि कहला कर दावा करने वाले मुसलमान और हकीकी इस्लाम में फर्क हो जाए, खुद इंसानों के दरमियान में वाजे हो जाए मुनाफिक कौन है, मुसलमान मोमिन कौन है। जहाँ जहाँ मुनाफिक का जिक्र है वो कौन, कहलाने वाले मुसलमान, दूसरे कौन का फर्क नहीं। ये हालात भी कुदरत की तरफ से होते हैं, वही तर्जुमा अब मरना मुतरफिया, यहाँ मरना मुतरफिया है, हम मरना मुतरफिया। तो हम रसूल को भेजते हैं, रसूल को भेजने के बाद फिर उसके नहीं सुनते हैं तो हम रसूलों को भेजकर हुक्म देते हैं, रसूलों के जरिए से हर चीज़ बता देते हैं, देखो ये नहीं करने की, ये बुरा है, ये फुला है फुला है, इताअत करो, फरमाबरदारी करो, तौबा करो, रुजू इलल्लाह हो जाओ। मुतरफ के माने पैसे वाली पार्टी, चाहे काम कुछ भी हो, पैसे वाले लोग, खुशहाल तबका, खुशहाल तबका। ता दो नुक्ते वाला, ता रा फा, तरीफुन तिराफुन तरीफुन मुतरिफुन, ये 4 तरह से इस्तेमाल होता है, तर्जुमा माना एक ही है, तरीफुन तिराफुन तरीफुन मुतरिफ। कारोबार करके, दुकानदारी करके, कोई अच्छा पेशा करते हुए जद्दोजहद करते, फुला फुला करते, पैसा मिशन के जैसा गिरते जा रहा, बनाते जा रहे, बनाते जा रहे, कई इसमें ये करते चले जा रहे, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों को की तरफ ज़्यादा तवज्जो। जब इनका जिक्र है तो सारी हम उनके पीछे, साफ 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 साफ, चाहे किसी भी इसके अंदर उर्दू के लिहाज से साफ साफ, साहेब साहेब है वो, सर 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 के बारे में, अब साफ साफ
खाना उल्टे हो गया, ने सांप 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 है। क्योंकि डायरेक्ट या इनडायरेक्ट आम पब्लिक उन्हीं के कंट्रोल में है, चाहे वो नौयत कुछ भी हो, चाहे गुलामी की शक्ल हो, नौकरी की शक्ल हो, सियासी एतबार से हो, मजहबी एतबार से हो, अपना के एतबार से हो, कुछ भी हो। तो इस्लाह के लिए इनकी तरफ दावत इस्लाम का तरीका भी देखो, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ जहाँ जाते इस कौम के अंबर माना हुआ शख्स कौन है, इसके पीछे कौन कौन रहता है, इसका क्या मकाम है दुनिया एतबार से, इसका दर्जा, उसी को पकड़ते हैं, वही जिक्र करती है। आम आदमी को नहीं पकड़ती, आम आदमी समझाती करती, आम आदमी के ऊपर कोई चीज से वो एक शख्स सुधरेगा, वो उस शख्स को एक को सुधारने पर तमाम का दमाग तो बन जाएगा, फिर बता दो सुधार दो। तो सारी दुनिया के तूलो अर्ज में दावत इस्लाम का काम कर दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीन सरदार थे ताइफ में, सारी चीजें होने पर वहां गए, वो तीनों तीनों के पास ही गए, जबकि आपके ननियाल था वो, पूरा मक्का ताइफ वगैरह सब आपका खानदान था, कबीलों में बैठा हुआ, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान है, करीब का दूर का, दूसरे दादा, तीसरे दादा, चौथे दादा, पांचवे दादा से मिलने वाले कड़िया, भले इज्जत एहतराम के साथ मामला क्या और इनकार क्या इस्लाम नहीं लाते, वापस लौटने लगे, यही उम्र आती नो, सारी कौम में कह दिया खूब सताओ, बच्चों को तो खिलौना होना था, पत्थरों की बारिश करते गए, बारिश करते गए, बारिश करते गए, सारा बदन खून से लहूलहान कर दिया गया। जिब्रील ने अमीन अलैहिस्सलाम आके बोले आपकी इजाजत, यहाँ के पहाड़ों को उठाकर ऐसा कर भी दिया गया है, लूत अलैहिस्सलाम के कौम में जितनी चीजों को उठाकर उल्टा कर दिया गया, सबको आज तक उल्टे छाए, वहां का समंदर भी उल्टा छाए, आप डूबना भी चाहो नहीं, लोग तो पिकनिक करते हैं लेट कर पानी के ऊपर पड़ते हैं, डेड सी जिसको कहते हैं, अल्लाह ने ऐसी बात रखा। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने आकर फरमाया बस इजाद, इतनी बड़ी गुस्ताखी पैगंबर के साथ, सबको निस्तो नाबूद कर दी, आपने फरमाया नहीं, ये आज नहीं समझे, कल समझेंगे, ये आज के लीडर नहीं समझे तो इनकी बच्चे नस्ल बड़े ये समझेंगे, इसलिए वो रहमतुल्लिल आलमीन है। यहां भी अमरना जो खिरात हम पढ़ते हैं, आने हम हमने हुक्म दे दिया, कहेगा इताअत करने का, अपना करने का, एक मफहूम ये भी है मालदारों को, यानी ऐसी छूट मिल गई उनको पैसे की बुनियाद पर, जैसा जिसके साथ जैसा करते चले करते चले, लीडर बैठ के चलता उसके इशारे पे करते हैं, कहीं बिगाड़ भी होता है, तोड़ फोड़ भी होता है, खत्म गारतगिरी होती है, उन्हें तो अपनी जगह बैठ कर तमाशा देता, उसके पीछे आपकी दौलत इस काम करती है, दौलत काम करती है। तब ये लोग इस मामले में बहुत आगे बढ़ते खूब किया, जैसे अब माशरे खराबी अपना ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, वहाँ तोड़ हो गया, फोड़ हो गया, वहाँ ब्लास्ट हो गया, अपना हो गया, अपना हो गया, उसके पीछे दूसरे अभी निज़ाम चलेगा, जैसे दुनिया की कोई चीज़ किसी भी हादसे का वजूद अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं हो रहा, अल्लाह की मशीयत के बगैर नहीं हो रहा, लेकिन हर काम बंदे के इरादे के बाद उसी फिक्र पे चला होने, फसखूब किया फिसको बिगाड़ खूब होने लगता है, इसी को सूरत शोरा पारे 25 में जिक्र है,
अल्लाह ताला अगर चाहे, ये हिकमत है, नहीं चाहते और रिस्का ये अल्लाह के लिए दुश्वार है क्या? जितने फकीर है गरीब है वो अपनी मर्जी से भी क्या? अल्लाह ने बनाया उनको, अल्लाह ने बनाया है। इसमें हिकमत ये बताई अल्लाह ताला ने सबको दुनियावी दौलत से नमाज का कर दिया जाए सिवाय फिस्क व फुजूर के, सारे उसमें बिगाड़ के सिवा हुंगश नहीं। इस निज़ाम के तहत ही नेकी की तरफ, सराइये की तरफ इंसान को लौटने के लिए इसमें हिकमत है, अल्लाह ताला की मर्जी। इनको खिनात का सबर का और उनको इन फुकरा गिरी हुई हालत के पर तवज्जो देने का, लेकिन हमारा क्या करता? मैं कहीं को डालूँ, मैं कहीं को करूँ, मैं ये कहीं को करूँ? अल्लाह ताला बार बार सामना कराते, बगड़ उर्द में भिड़ाते। एक मांगने वाला आपके पास इश्क है, उसके पास कोई को नहीं चिपक रहा। उसकी फकीरी वो उन्हें रजामंदी से कबूल करके नहीं आया है, वगैरह वगैरह। जब ये होते हैं तो फैसले खुदावंजी जो तकदीर में लिखा हुआ है ये होने के बाद ऐसा करने वाले हैं, वो बात पक्की हो गई। उसके बाद अजाब आता है, दम मरना हाँ, हर हर जरीबी नशानी बाकी नहीं रहना, ऐसे अजाब को तदबीर। इसमें कहो बस्ती की बस्ती ख़त्म हो गई। कई वाक़ियात हैं, हाल चाल के वाक़ियात से यूँ समझो कि बड़ी सुनामी अचानक आ जाती है। इनका ही बड़ा जलजला सारी की सारी बस्ती को अज़ाए किसी चीज़ को निगल गए जैसा निगल जाती है। अब ढूंढ लो तलाश के कुछ भी एक भी निशानी नहीं मिली। इस जैसे अज़ाब को तदमीर करते, पदम मरना तदमीर। इसी की वजाहत के लिए अगली आयत में नमूना बताने के लिए कम अलग से इसी का सिलसिला अगली आयत में।